अस्सलाम वालेकुम। मोहसिन मोम किचन में वेलकम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ मिसेस शमीम ताहिर। आज मैं बनाने लगी हूँ शर्ले आलू टिक्की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने तकरीबन छोटे आलू जो दरमियाने साइज़ के होते हैं ना, इतने इतने वो वाले लिए और इसको मैंने काट लिया है, अच्छे तरीके से कटिंग की है और इसको बैल किया है। एक ही बाला दिलवाया मैंने, क्योंकि मैंने ज़्यादा मोटे नहीं रखे। ये देखिए मैं थोड़े थोड़े ना बारीक बारीक काट के रखे। इसके अंदर जाएगी पालक, इसके अंदर जाएगा सब्ज़ धनिया, थोड़ी मेथी, हरी मिर्च, ये मसाला इसके अंदर जाएगा, कुटी मिर्च और गरम मसाला, अजवाइन और सूखा धनिया, बेसन। तो आलू थोड़े ठंडे हो जाएं तो फिर मैं स्टार्ट करती हूँ। ये देखिए ये ठंडे हो गए बिल्कुल अच्छे तरीके से। गरम नहीं डालने, बाद में नहीं कहना। अच्छा, इसके जाने अंदर जाएगी हरी मिर्च, पालक, धनिया, मेथी मैंने इकट्ठी काटी, कटिंग की इसकी मेथी और धनिया की। पालक तो सारी की सारी चली जाएगी। धनिया तो थोड़ा रखूँगी, चटनी भी बनानी है ना, साथ इमली की चटनी होगी इसके साथ। अच्छा, अब इसके साथ इसके अंदर जाएंगे मसाले सारे। अब मसाले चले गए। अब इसके अंदर डालूंगी मैं हाथ से इसको मिक्स करूंगी। हल्का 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 मिक्स करना, ताकि आलू जो है ना इसके अंदर टूटे ना। अच्छा, अब इसके अंदर मैं डालूंगी बस बेसन, पानी दे बेटा। ये देखिए इसके अंदर मैंने इतना बेसन नहीं डाला। बेसन डालोगे तो पकोड़े बन जाएंगे, इसके नहीं। ये पकोड़े नहीं बनाने, ये शर्ला टिक्की बनानी है। इसको ऐसे हटाना है, ठीक है। इसकी बॉल बनानी है। अभी मेरे हाथ भी गंदे नज़र आ रहे। बंद देखिए जी, ये शर्ला टिक्की हो चली है तैयार। इसको मैं घी के अंदर डालूंगी। मैंने डालडा घी लिया है, घी में फ्राई करनी है। ये 5 मिनट तक फिर हिलानी नहीं है बिल्कुल भी। ये बहुत मज़े की बनती है। मैं तो एक बना के खा भी चुकी हूँ। जी हमारी शर्ला टिक्की भी होगी बन के तैयार। इमली की मैंने साथ चटनी बनाई है, ठीक है। इसके अंदर कोई कुछ नहीं डाला, इमली का फल है, हरी मिर्च है, धनिया, और ये है हमारी टिक्की बन के हो चुकी है माशाल्लाह से तैयार। आजकल सर्दी इतनी है, टी बनाएं और उसके साथ शर्ला टिक्की बनाएं आलू की। ये देखिए मैं आपको चेक करके बताती हूँ कि कैसी बनी है। क्रिस्पी बनी है, ठीक है। और ये देखिए इतनी मज़े की क्रिस्पी बनी है ये टिक्की। आप भी बनाइए, सबको खिलाएं, घर वालों को। मेरी अगर शर्ला टिक्की बन के तो आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।